औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीम मुनीर अहमद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम खुश्क खांसी पर गुफ्तगू करेंगे। याद है कि खांसी चाहे खुश्क हो या बलगमी हो या कोई भी हो, ये अर्ज भी हो सकता है और मर्ज भी हो सकता है। अर्ज यानी कि ये किसी और डिजीज़ का सिम्टम भी हो सकता है, और मर्ज यानी कि बखुद डिजीज़ भी हो सकता है। तो इसलिए खांसी को कभी भी इतना ज़्यादा लाइट नहीं लेना चाहिए, जैसे हम ऑन शेल्फ सिरप उठाकर पीना शुरू कर देते हैं बगैर किसी डॉक्टर हकीम से प्रिस्क्राइब करवा के। खुश्क खांसी, हम क्योंकि टॉपिक हमारा खुश्क खांसी है तो हम सिर्फ इसी पे गुफ्तगू करेंगे। खुश्क खांसी कम से कम दिल के मर्ज से, दिमाग के मर्ज से, फेफड़ों के मर्ज से, गुर्दों के मर्ज से और फेफड़ों के मर्ज से हो सकती है। ये उसका अर्ज भी हो सकता है इनमें से किसी मर्ज का। लेकिन मैं आज आपके सामने जो खांसी को फिल फॉर रेमेडी लेकर आया हूँ, वो एक तो किचन आइटम से ही तैयार होगी, और दूसरा वो सदियों से जो है ना हकीम लोग इस्तेमाल करते आ रहे हैं। और किचन आइटम वो जो कि हर किचन में लाजमी मौजूद होता है, यानी गंदम। हम गंदम की छान से, यानी गंदम की भूसी से, यानी गंदम के सबूत से हम एक हरीरा तैयार करेंगे। हरीरा उस दवाई को कहा जाता है जो देसी घी में बनती है। इसके अलावा हमें देसी घी और गंदम के सबूत के अलावा कुछ नहीं चाहिए। तो मैं शायर की ज़बानी नुस्खा आपको बयान करता हूँ, और ये सदियों से आजमूदा नुस्खा है। और याद है कि गंदम जो है ना एंटीबायोटिक भी है, किसी हद तक जख्मों को भी ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। हरीरा सबूस गंदम लिखा अध सेल पानी घर जोशा, यानी 2 मुट्ठियां जो है ना आपने गंदम के सबूस की लेनी है, और उसे आधा किलो पानी में डाल लेना है, और फिर उसको बॉयल कर लेना है। निस रहे ता साफ करा 4 तोले गोका घी पा। जब निस रहे में 4 तोले जो है ना आपने देसी घी गाय वाला डाल लेना है। देसी हकीम जो है वो देसी हकीम जो है वो गाय के घी को ज्यादा प्रेफर करते हैं। उसके बाद 2 तोले मिश्री भी डाल देवे 2-3 होर उबाल। अब दोबारा इसको 2-3 आपने उबाल दोबारा से देने हैं, ताकि उसमें मिश्री जो है ना वो मिक्स हो जाए। सुर्खियां नाल हरीरा पीवे, खुश्क खांसी थी मोया जीवे। आपको पता है खुश्क खांसी इंतहाई तकलीफ दे होती है, इस हद तक कि इंसान आजिज आ जाता है। इसलिए शायर ने मोया इस्तेमाल किया, हुआ मरा हुआ जिंदा हो जाए, यानी इतनी बंदे को तकलीफ होती है। बस इतने सारे से इंशाल्लाह ताला आपके गले को तर कर देगी, और आपको एक दफ़ा जो है ना खांसी से, खुश्क खांसी से शिफा मिल जाएगी। लेकिन अगर ये अर्ज है तो याद है कि आपको पहले ये तयन करना पड़ेगा कि ये कौन सी मर्ज की तरफ इशारा कर रही है। अगर दिमाग की खुश्की की बायस है, दिमाग से गलीज फुजला गिर रहा है, तो इसका रात को सोते में आपको ज़्यादा तकलीफ होगी, ज़्यादा खांसी आएगी। ठीक है। और निशानी ये होगी कि ये खुश्क है कि आपको जुकाम नहीं होगा,
और खांसी के बाद में आखिर में थोड़ा सा बलगम आ जाए तो आ जाए। ऐसे ही अगर गुर्दों के मसले की वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपके गुर्दों पे आपको बोझ महसूस होगा। खांसने से आपके गुर्दों में काफ़ी सांस लेने के बाद दर्द महसूस होगा। फिर वही बात है कि आप तशखीस जो है ना उसके ऊपर लाजमी चलें, क्योंकि खांसी गर्म और सर्द भी होती है। कुछ चीज़ों में ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करके खांसी से जान छुड़ाई जाती है, और कुछ मौक़ों पर गर्म चीज़ों से आप खांसी को ठीक करते हैं। आप ऑन शेल्फ सिरप ले लें, डॉक्टर के पास ना जाएं, हकीम के पास ना जाएं, तो आपको तो यही नहीं पता चलेगा कि यार ये दिमाग की प्रॉब्लम है या ये गर्म प्रॉब्लम है या ये सर्द प्रॉब्लम है। वैसे आपके लिए मैं बयान करूँ कि जो जोश खून की वजह से, हिद्दत खून में पैदा हो जाने की वजह से खांसी आती है ना, उसमें नब्ज़ अजीम होती है, उठी होती है। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप खुश्क खांसी को इंतहाई संजीदा लेंगे। रेमेडी मैंने आपको बयान कर दी, लेकिन ये सिर्फ खांसी की है। अगर आपने पीछे मौजूद कोई मर्ज हुई उसका इलाज ना किया तो ये फिर खांसी हो जाएगी। फिर आप कहेंगे यार ये हकीम साहब ने ना वैसे ही एक टोटका बता दिया, ये दवाई नहीं है। अल्लाह पाक हम सबको सेहत कामना अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।